हे फ्रेंड, आकाश इलेक्ट्रिकल ट्यूटोरियल चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फ़ैन के रेगुलेटर को जो वो फ़ैन के साथ कैसे कनेक्ट करते हैं। यहाँ पे आपने बहुत बार देखा होगा, ऐसा बोर्ड में एक फ़ैन का रेगुलेटर लगा होता है, ठीक है। बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि इसका कनेक्शन कैसे करना होता है। तो बेसिकली मैं आपको, अगर आप इलेक्ट्रिशियन हो तो मैं आपको यहाँ पे बोल सकता हूँ कि फ़ैन से जो है वो सीरीज़ में कनेक्ट होता है ये। लेकिन अगर आपको डीपली जानना है कि हाँ पॉइंट टू पॉइंट कैसे कनेक्ट होता है, तो हम मान लेते हैं यहाँ पे हमारा फ़ैन आ गया और यहाँ पे हमारा बोर्ड है, ठीक है। अब ये इसमें हमें जो है वो डीसी सप्लाई देनी पड़ेगी, तभी ये घूमेगा। ये रेगुलेटर के साथ जो है हम कनेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ से जब ये कनेक्ट होगा तो ये कैसे घूमेगा मैं आपको वो बताऊँगा। क्योंकि नॉर्मली कैसे होता है, जब हम इसे कम ज़्यादा करते हैं तो इसके अंदर पूरा रेजिस्टेंस इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स लगी होती है और उसके थ्रू जो है ना वोल्टेज कम ज़्यादा होने पर फ़ैन हमारा जो है वो घूमता है। बट ये फ़ैन के साथ सीरीज़ में कनेक्ट होता है। उसका कनेक्शन कैसे करते हैं वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो हमें यहाँ पे 240 वोल्टेज मिल गया, फेस और न्यूट्रल मिल गया, ठीक है। तो मान लेते हैं ब्लैक जो है वो हमारा फेस है और रेड जो है वो न्यूट्रल है। गाइस, यहाँ पे कहीं पे भी मैं आपको ब्लैक रेड नहीं बता रहा हूँ, ये किसी भी कलर में हो सकता है। जिसमें टेस्टर जलेगा वो फेस होगा, जिसमें टेस्टर नहीं जलेगा वो न्यूट्रल होगा, ठीक है। अब हमारे फ़ैन में 2 वायर, अगर हमने इस तरीके से यहाँ पे न्यूट्रल को लिया, ये सीधा हमने न्यूट्रल को लिया और उसके बाद जो है डायरेक्ट फ़ैन में अगर हमने कनेक्ट किया तो फ़ैन हमारा डायरेक्ट जो है वो घूमेगा, ठीक है। जैसे ही अगर हम इसे सप्लाई देंगे, देखिए इस तरीके से अगर हम इसे, फ़ैन में बेसिकली 2 वायर्स लगते हैं। आपने देखा ही होगा, हमेशा कोई भी सीलिंग फ़ैन हो वहाँ पे आपको 2 वायर जो है वो देखने को मिल जाएंगे। तो ये हमारा जो है ना, यहाँ पे मैं आपको सर्किट के थ्रू डिज़ाइनिंग करके बता रहा हूँ। अमूमन हर एक फ़ैन में आपको ऐसा ही कनेक्शन मिला होगा। आप जब भी रेगुलेटर को देखो तो आप ये समझ लो कि वो सीरीज़ में ही कनेक्ट है, ठीक है। अब सीरीज़ और पैरेलल की अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल को फॉलो अप करोगे तो स्टार्टिंग में ही मैंने सीरीज़ बोर्ड या सीरीज़ पैरेलल पे वीडियोस बनाया था। और अगर आप ऐसे इलेक्ट्रिकल वीडियोस के नॉलेज फुल व्यू जो है देखना चाहते हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में घंटी के आइकन को भी दबा लो ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो आप समझ पाओगे, मैं काफ़ी कुछ समझाने की कोशिश करता हूँ आपको। इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पे आते रहते हैं, तो आप उन वीडियोस को देख के बहुत कुछ समझ पाओगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अभी ये हमारा फेस हो गया और ये हमारा न्यूट्रल हो गया। तो अब फ़ैन हमारा जो है वो डायरेक्ट घूमेगा। लेकिन अगर हमें फ़ैन की स्पीड को कम ज़्यादा करना है तो आपको क्या करना होगा, फेस वायर को कट करना होगा, ठीक है। न्यूट्रल को नहीं, न्यूट्रल को भी कर सकते हो लेकिन सही मायनों में आपको फेस को ही कट करना है, न्यूट्रल को नहीं करना है, ठीक है। क्योंकि स्विच या ऐसे कोई भी कंपोनेंट जिसमें जो है ना ऑन ऑफ जैसी सिस्टम हो, उसे जो है ना फेस ही कनेक्ट होता है, न्यूट्रल कनेक्ट नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपने फेस को जो है वो कट कर देते हैं और ये सिंपल सा तरीका है। बस यहाँ पे आपको 2 टोक पहले से मिला हुआ है और यहाँ पे हमारा 2 टोक हो गया। तो मतलब 2 पॉइंट्स जो है यहाँ से आपको मिल रहा है फ़ैन के रेगुलेटर से, तो एक यहाँ पे अटैच हो गया और दूसरा भी जो है यहाँ पे दूसरा वाला वायर फ़ैन रेगुलेटर का इस तरीके से अटैच कर देना है। तो अब फ़ैन हमारा जो वोल्टेज पाएगा फेस का, न्यूट्रल तो उसे डायरेक्ट मिल जाएगा और फेस जो है हमारा मिलेगा वो इसे ऑन ऑफ करने पे मिलेगा, ठीक है। इस तरीके से होता हुआ हमारा जो वोल्टेज फ्लो होगा वो रेगुलेटर से होता हुआ फिर फ़ैन तक जाएगा। तो रेगुलेटर जो है वो पूरा कंट्रोल करेगा कि फ़ैन की कितनी स्पीड देनी है, यानी कितना वोल्टेज जो है वो देना है, ठीक है। तो इसीलिए जो है ना फ़ैन में ये इस तरीके से रेगुलेटर का कनेक्शन किया जाता है। तो होप सो कि आप पूरी तरीके से ये समझ चुके होंगे कि फ़ैन का कनेक्शन किस तरीके से रेगुलेटर के साथ करना है। अगर आपको ये वीडियो और मेरे समझाने का तरीका पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्योंकि ऐसे इलेक्ट्रिकल वीडियोज़, कनेक्शन, इलेक्ट्रिकल के नॉलेजफुल ITI स्टूडेंट्स के लिए मैं वीडियोस बनाते रहता हूँ। खैर ये तो थेरीज़ हो गई, मैं प्रैक्टिकल के भी वीडियोस आपको इन फ्यूचर देता रहूँगा जिससे आप बहुत कुछ समझ पाओगे कि इलेक्ट्रिकल का पूरा सिस्टम किस तरीके से काम करता है, ठीक है। तो प्लीज़ मैं आपको मिलता हूँ अगले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। थैंक यू।